है तो बोलेगा। जी जी। तो उसे थोड़े से बड़ा होगा 6 महीना तक, उसे थोड़ा तेज रोएगा तो वो है तो रोएगा। अब गाड़ी का जो हॉर्न है उसका हॉर्न है अब मेढक जो है तो मेढक है तो वो बोलेगा। अब उससे छोटा वाला रहता है कबूतर तो वो है तो बोलेगा। अब बिलाई है तो बिलैया है तो वो बोलेगा। जब बिलाई में नहीं कहता कुछ करेगा लड़ेगा तो